हेलो फ्रेंड, आज मैं बना रही हूँ मसाला चस्का चाय सर्दी जुकाम खांसी के लिए। इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैंने दो लौंग लिए हैं 4 से 5 काले मिर्च ले रखी हैं। इनको अच्छे से कूट लेंगे। इसको अच्छे से बारीक कर लेंगे कूट के। लौंग और काले मिर्च को मैंने अच्छे से बारीक कर लिया है। गैस पे मैंने भगोना रख लिया है। इसमें 1 कप पानी डाला है। आधा कप पानी और डाल देंगे, इससे कि पानी खौलते पे कम हो जाता है। पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद डालेंगे इसमें चाय पत्ती। एक चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। ये हम सर्दी खांसी के लिए बना रहे हैं, इसलिए कड़क पत्ती डालेंगे। अब इसमें जो हमने मसाला तैयार किया था वो इसमें लौंग, काली मिर्च, 2 हरी इलायची लिए, ये भी इसमें डाल देंगे। 1 टुकड़ा दालचीनी का, ये भी इसमें डाल देंगे। 1 चुटकी नमक, ये भी इसमें डाल देंगे। 3 चम्मच चीनी ऐड कर दिया है। अच्छे से उबल जाने देंगे, जिससे कि इसका जो सारा सामान डाला है, मसाले जो डाले हैं इसमें चाय में, उसका सारा रस निकल आए। अच्छे से इसका खौल जाएगा, इसका रस निकल आएगा। उसके बाद इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। 2 कप इसमें दूध डालेंगे। 2 कप हमने इसमें दूध ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। ये इस तरह से चाय सर्दी खांसी जुकाम जो भी घर में हो जाता है इसमें बना के पियो, बहुत आराम मिलता है। देखिए मेरी चाय में उबाल आने लगा है। इसे 2 से 3 मिनट अच्छे से स्लो गैस पर उबालेंगे। इसमें 2 से 3 उबाल आने के बाद इसे गैस को बंद कर देंगे। इसके 2 से 3 उबाल आ जाते हैं तो अच्छे से पक जाती है। हमारी चाय में 2 से 3 उबाल आ चुके हैं। चाय बनकर रेडी है। अब गैस को ऑफ कर देते हैं। हमारी मसाला चस्का चाय बनकर रेडी है। आइए एंजॉय कीजिए, पीजिए मसाला चस्का। सर्दी खांसी जुकाम को कीजिए अलविदा। ओके बाय। आगे की रेसिपी के लिए इंतज़ार कीजिए।